ओडिशार जो कृषि बजेट्र कथा मैंने कहते बड़ बड़ कथा कहते विधानसभा भितर विधानसभा बाहर विजु जनता दल यहाँ हूँ पंफा माटियार शब्द बेसी ए बजेटटा पूरा पंफा एवं पंफा माटियार शब्द बेसी जमती केवल मैंने बजेट उपर शब्द बेसी कहते कि ना आप देखो स्वतंत्र बजेट मुझे कहूँ चाहिए एथर जो 24,829 कोटी टंकार कृषि बजेट आणले मैंने एवं आगुरी जिते बजेट आणुले आप देखिए हिसाब करेंगे मो पाखे जहाँ तथ्य अच्छी 20, 21, 19, 20 जिते टंका लेखा बजेट रखी थे 21, 22 रे 17,247 कोटी टंका थिला मात्र 14,536 कोटी खर्च कले बाकी पैसा खर्च कर पारे चाषी प्रति सरकार एत दरद 20, 21 रे 19,408 कोटी टंकार बजेट रखी थे 11,573 कोटी खर्च कले बाकी टंका खर्च करें ना 19, 20 रे 21,016 कोटी टंका थिला मात्र 15,386 कोटी टंका खर्च कले बाकी टंका खर्च करें ना एथर जो 24,829 कोटी टंकार बजेट रखी ए बजेट जदि आप देखिए ए बजेट असल कथा जोटा जो कथा चाषी बड़ प्रसंग हो चाषी शीतल भंडार आम देखिलु जे सबू पनीपरिया चाषी उत्पादित रास्ता उपर फेकुंट आज शीतल भंडार पर गोटे कथा बजेट प्रावधान माने कले ना मंडी इंफ्रास्ट्रक्चर जो मंडी रे जड़े चाषी एवं देहांत होगा मंडी रे धान जगी जगी कि कौन सी जगह इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं आरएमसी रे पैसा भर्ती होकर अच्छी बजेट रे तार प्रावधान इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जेहेतु 70 भाग चाषी अच्छी कौन सी प्रावधान मैंने कले ना कालियार जो कथा 1880 कोटी टंका देइछंती गोटे चाषी 4,000 टंका देवे 6,000 टंका प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधिर मात्र 4,000 टंका राज्य सरकार दूसरी 10,000 टंकार जो प्रतिश्रुति देते से ओहरिकी 4,000 टंकार मात्र देवे से 18,800 कोटी टंका मैंने रखी आलू मिशन फेल मारला पियाज मिशन फेल मारला एवं पणस मसला मिशन ना से बजेट में स्थान देते एवं जो मिशन कर मिशन ओडिशा सरकार फेल आंतरिकता ना एवं चाषी ये धान में आप देखिए ए वर्ष जहाँ एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट टार्गेट थिला 140 लक्ष मेट्रिक टन धान खरीफ रे किणी उत्पादन हेब बंपर होइतिला किंतु एपर्यंत केते किणिले टार्गेट रखिले 57 लक्ष मेट्रिक टन आज पर्यंत आप जदि हिसाब करेंगे 13,81,559 जन चाषी रजिस्ट्रेशन करते 61.66 लाख मेट्रिक टन धान एपर्यंत कि गोटे वर्ष दुईटा मिसईकी जे छत्तीसगढ़ राज्य 1,10 लक्ष मेट्रिक टन धान किणी छत्तीसगढ़ सरकार तो चाषी ये चाषी विजु जनता दल चाषीर बल जहाँ कहते बजेट को जदि देखिए एवं 23-24 वर्षर शासन में सबुतु तली तलांत ओडिशार चाषी माने एवं टाटा कंपनी जो हिसाब से शोषण करुचे डीप बोरवेल बहुत राज्य आपंकर इलेक्ट्रिक पैसा नौ ना फ्रिज कर राज्य सरकार से विषय में उल्लेख करें अधिका इलेक्ट्रिक बिल होता कारण अनेक डीप बोरवेल अचल होगी पड़ी से विषय भी राज्य सरकार कौन पदक्षेप नेले ना एवं ए बजेट चाषी स्वार्थ में आसब नहीं एवं जिते पैसा रखिंट अनेक बजेट पैसा खर्च कर पारना ए बजेट्रे ओडिशार चाषी कौन मंगल हेब नहीं बरं चाषी जो आय सारा भारत वर्ष में आम 2 नंबर अच्छे आउ टे बर शेष आड़ को 1 नंबर को आम चली जा कौन लाभ ए बजेट्रे ओडिशार चाषी मैंने पाइबे ना देखो से मैंने जहाँ को बुझेबे से धान में टोकन लैप्स होता चाषी केमती बुझे यांकर कथा जो चाषी तार पनीपरिया रास्ता उपर फिंकी दूसरी मैंने जिते बुझेले केमती बुझब गोरस रास्ता उपर फिंकी दूसरी केमती बुझब जे इलेक्ट्रिक डीप बोरवेल रे इलेक्ट्रिसिटी व्यवहार करुँच अधिक पैसा दूसरी तार लाइन कटि जाऊँगी से केमती बुझब चाषी बुझे ना मैंने चेष्टा करेंगे ओडिशार 70 भाग चाषी 23 वर्षर शासन में विजु जनता दल शासन चाषी कौन कला बुझी सारे एमाने गाँ को जीवे तो चाषी मैंने फुलमाला बदल में बोधे बीजेडी नेता मानक चपल माला पिंधे काम करेंगे।